करते 1 2 3। भाई लोगों यार आज बारिश हो रही है बहुत खतरनाक। राजस्थान के अंदर गर्मियों के टाइम में बारिश होना बहुत कम चांस होता है, फिर भी बारिश हो रही है। मौसम देखो यार, बारिश बारिश पानी भर गया पूरा। मेरी रानी वहाँ खड़ी है और चिकुड़ी लाजा तू भी चलेगा, बता बता तू भी चलेगा साथ में, लाजा दोनों कैंपिंग करते हैं। तो भाई लोगों फटाफट से मैं सामान लेता हूँ, ये मैं टेंट है, अकेला आदमी हूँ, देख टाक लिया है, फटाफट से चलते कैंपिंग करने। वो भी पता है कहाँ पे, जहाँ पे तालाब भरा हुआ है बहुत बड़ा, पानी पानी का लेवल है, वहाँ पे चलते कैंपिंग करते। और आज गवर्नमेंट की तरफ से मैसेज आया है कि आज हवाएं चलेगी, तेज बारिश होगी दबाके। तो फटाफट से मैं चलता हूँ अपनी लोकेशन पे और सीधा मिलता हूँ आपको वहाँ पे। यार भाई लोगों बारिश की वजह से कोई भाई आज आए नहीं, ना तो एडिटर है ना राम जी भाई है, कोई नहीं आए। तो मैंने सोचा क्यों ना इस बारिश में कैंपिंग की जाए, यह बारिश कभी दोबारा नहीं होती है। तो आज आपका भाई फटाफट सामान लेके एक ऐसी लोकेशन में पहुंचने वाला है जहाँ पे कैंपिंग करने का मजा आएगा। मैं बारिश में भीगू, बीमार हूँ, अरे कुछ भी हो, मैं आज करूँगा कैंपिंग। गाइस यार कैमरे के ऊपर भी पानी आ गया, काफी देर चलते चलते मुझे काफी टाइम हो गया और मैं आ गया हूँ समुद्र के पास में, जहाँ पे इतना सारा पानी भरा हुआ है। और आज अकेला हूँ, कोई भी नहीं है, अकेला आपका वो भाई अकेला बारिश के अंदर मजे लेंगे आज। यार सामने देखो कितना सारा पानी भरा हुआ है यार, कैमरे पे पानी आ गया भाई, एडजस्ट कर लेना। बाकी इतना सारा पानी भरा हुआ है तो लगा दे फटाफट यहीं पे टेंट और आपका भाई पानी में घूमेगा यार। भाई लोगों यार अकेला आता तो बहुत सारी परेशानी होती है। अपना टेंट लग चुका है, फाइनली टेंट लग गया है और सामने बहुत सारा पानी है और बारिश हो रही है। आज है कि यहाँ पे राजस्थान के अंदर तूफान आएगा, बारिश होगी। मैंने भी सोचा क्यों ना इस चीज का मुकाबला किया जाए यार। मैं आज बहुत जोश में, पता क्यों, क्योंकि यार आज बारिश हो रही है, गर्मी के टाइम में राजस्थान में नहीं होती है यार, नहीं होती है। फिर भी आपका भाई अकेले टेंट लगा ले पानी के पास में, कोई डर नहीं है। और बाकी यार बार बार है ना, इसे एक तो छींटा आ जाते हैं, मैं साफ कर लेता हूँ। अब देखता हूँ, हाँ साफ हो गया भाई, साफ हो गया, मैं भीग गया हूँ। बाकी इस बारिश में चाय आय बनाएंगे, करेंगे, सब मजे करेंगे। अकेला भाई है और पानी है ना, अभी घूम के आऊँगा मैं, पानी के अंदर घूम के आऊँगा। और मैं हूँ जंगल के अंदर और पानी, दोनों चीजें। तो कोई बात नहीं, अपना रूम तैयार है। ये रहा, ओ पानी भर गया, अबे भैंस की आँख, ये कब आ गया? अरे यार पानी कहाँ से आ गया? कोई बात नहीं, तो भी आपका रह जाएगा पानी में यार। मैं बैग रखता हूँ अंदर, मैं बैग रखता हूँ, ये मेरा बैग। और सबसे पहले ना ठंड लग रही है, चाय बनाते हैं, उसके बाद फिर पानी में घूमते हैं यार। चश्मा भी है मेरे पास, चश्मा लगा लेंगे अभी यार, लगा लेंगे, क्या दिक्कत है यार। भाई लोगों यहाँ पे हमारी बन रही है चाय यार। भाई साहब बारिश की वजह से चूल्हा भी नहीं जल रहा मेरा, तो अकेला और हूँ। जल गया, जल गया, हाँ जलने दो फुल तेज, फटाफट चाय बनाते हैं। भाई लोगों यहाँ पे बन रही है चाय, वहाँ पे हमारा टेंट और यहाँ पे बहुत सारा पानी। पानी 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 पानी, अकेला भाई, ओ टंकी लग गई भाई टंकी लग गई, धीरे करो धीरे करो। भाई साहब अकेला हो ना, चाय बनने के लिए तैयार है यार। भाई खुद सोचो ना यार, ऐसे टाइम में यहाँ टेंट हो, बारिश हो और यहाँ पे पानी भरा हो, उसके बाद चाय बनाने का मजा अलग है। और हाँ भाई समोसा मैं खुद लेकर आया हूँ दुकान से यार, समोसा भी चाय के साथ खाऊंगा, पीऊंगा, मजा करूंगा यार। क्योंकि आज आपका वो भाई अकेला एंजॉय करने के लिए आया, तो मस्त मजे करेंगे। पानी की वजह से फोन भी नहीं चल रहा यार। अबे साले उबलने बंद हो गई, अभी तेज करते, फुल तेज कर देते भैंस के। ओ बात क्या, मेरी चाय आती थी गिर गई भाई, वो गर्म होगी। ओ यार रुको यार भाई, ये मजा काम ज्यादा हो गया। ओ भाई बसाओ, चाय तो बन जाओ दो।
ओहो हो गरम है कितना गरम है। हो भाई लोगों चाय बन गई है और चाय पी ली यार थोड़ी। तो देखो यार भाई चाय भी है ना, अकेला था तो एकदम से हाथ से पानी में भी गिर गई, थोड़ी सी बची थी, चाय पी ली और समोसा ऐसे ही खा लेता हूँ यार। आपके भाई के चारों तरफ पानी। भाई लोगों वहाँ पे टेंट है, हमारे चाय का सामान वहाँ पे है और यहाँ पे है इतना सारा पानी, बहुत आगे तक है। देखो सामने देखो कितना पानी है। तो ऐसा करता हूँ मैं गहराई में जाता हूँ यहाँ तक, बताओ यार डूब जाऊँ, तैरना कम ही आता है, मेरे को डर लगता है सांप से। और पता है मैं जूते पहन के पानी के अंदर आ गया, दलदल में फंस गया ना भाई, कोई निकालने वाला नहीं हुआ। देखो ये देखो ये पैर सूख गए यार, सामने पैर सूख गए। भाई साहब बारिश थी अभी बंद हो गई फिलहाल। बाकी है ना धीरे धीरे ये है कि राजस्थान में यार थोड़ा मेरा मुंह गंदा हो रहा है, माफी चाहता हूँ यार भाई। राजस्थान में इस टाइम में बारिश नहीं होती भाई, बहुत कम चांस होते हैं। जैसे बारिश आई मैंने कहा दौड़ो करो, मजे करते बारिश का। समोसा भी बाकी है, खत्म नहीं हुआ। बाकी भाई लोगों सपोर्ट कर दिया करो यार, आप लोगों ने इतनी रिस्क लेते हैं, सब कुछ करते हैं, तो यार आप लोगों का प्यार नहीं दिखेगा फिर कैसे करेंगे बताओ। फिर थोड़ा करने का दिल दुखता है यार। ये पैर देखो, हाँ बताओ इस पर घर बना दे, सिगरेट हाउस बना दे इस पर बस, या स्विमिंग पूल बना दे, कुछ भी बनाना तो कमेंट कर देना, इसके ऊपर बना देंगे यार। यार भाई लोगों काफी लोग होते थे टेंट को बाहर लगाते, मैं ऐसा करने वाला हूँ, इस टेंट को लगाते पानी के अंदर और करते धम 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 धम। क्यों हो जाए ना अलग चीज, करते फटाफट यार। भाई साहब पानी के अंदर, तो यार क्यों ना इसका मजा लिया जाए भाई साहब। पानी भर गया, अंदर पानी आ जाएगा भाई साहब, घुस जाओ बताओ। 1 2 3 ओ भैंस क्या, ओहो पानी, टेंट टूट गया भाई, टूट गया टेंट, टूट गया। मजे लेंगे आज जिंदगी के, मजे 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 मजे। ओहो ओ भैंस क्या, ओ थरी भैंस क्या, ओ भाई वापस खड़ा हो गया, बढ़ने दो, करते 1 2 3। अरे मारे गाइस, जो अपना टेंट है तबाह पानी में हो गया, अब निकलना मेरे से भारी है यार। चश्मा लगा लिया, इसकी भैंस की आग, मजे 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 फुल मजे। बारिश हुई तो भाई साहब टेंट की हो गई तबाह। और अब क्या करूं, कहाँ रुकूं, मैं सोच रहा हूँ क्यों ना इस पेड़ पे राहत निकाली जाए। तो ऐसा करता हूँ, मेरा सिस्टम है ना, इस टेंट को यहीं लाख बजे अड्डी पड़ी रवाइयो, मुझ जाऊँ पेड़ के ऊपर और पेड़ पे राहत निकालेंगे यार। समोसा खा लिया, चाय पी ली और थोड़ी मैगी बना के फिर सो जाएंगे यार। आज दिन का टाइम और शाम यहीं पेड़ पे भाई। यस यही पेड़ अपना सहारा है आज का, क्योंकि रात को यहाँ आते हूँ। पेड़ पे तो नहीं है, पहले भाई देख लेता हूँ यार। अबे क्या, ये साले मेरे जूते से पानी निकल रहा है, ये देखो। तो मैं आज यहीं रुकने वाला हूँ और मजे करने वाला हूँ, क्योंकि आज मैं बहुत खुश हूँ यार, बहुत खुश हूँ। तो आज यहीं करता हूँ मजे। तो भाई लोगों वीडियो अच्छी लगे, बढ़िया लगे तो लाइक शेयर कमेंट कर देना यार। बाकी आपका भाई आज ये गुड नाइट करेगा। जिंदगी के ये मजे लेने जरूरी है भाई।
ऐसे मजे कभी नहीं होते यार। आप लोगों की वजह से सारी चीजें हो रही है, तो भाई आप लोगों का फॉर इसी वीडियो को दबा के शेयर कर देना यार। हाँ हाँ।